नमस्कार दोस्तों, मैं आज आप लोगों को कैटसिस केबल पंच करने के लिए सिखाऊंगा। तो कैटसिस केबल पंच करने के लिए सबसे पहले हमको कलर कोड जानना बहुत ज़रूरी है। ये मेरा हो गया RJ45, ये हो गया आपका प्लाई, ये आपको देखिए ऑरेंज वाइट, ऑरेंज ग्रीन वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ग्रीन, बैगनी का इसको बोलते हैं हम लोग बैगनी वाइट बैगनी। इसको हम लोग को सबसे पहले तो चार्ज जा रहा है इसके चलते सबसे पहले हम लोग को इसको सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद देखना पड़ेगा कि सीधा हुआ। हाँ, हो गया। अब इसको हमको कटर या तो कोई भी चीज़ से हम लोग को इसको यहाँ पर कट कर देना है। कट करने के बाद इसको देखिए, ये जो मार्किंग है, ये जो जीप है, जीप को नीचे रखना है। इसको इस तरह से धीरे धीरे आराम से ये घुस जाएगा। जब घुस जाएगा तब इसको हमको नोब पंचिंग जिसको बोलते हैं लोग, पंचिंग से इसको आराम से देना है और दबा देना है। अब हम लोग को निकाल देना। ये मेरा हो गया RJ45 का पंचिंग। थैंक यू।